यार 5 मिनट पहले अफतारी हो भी जावे तो की होंदा है? ओ यार अफतारी दा वेट नहीं पे होंदा। मौलवी दा किसे कोल नंबर है ते और फोन करो। 5 मिनट दा केड़ा होंदा है? ਯਾਰ 5 ਮਿੰਟ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਆ? ਕਰਾਚੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲੋਂ 5 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲੇ ਖੁੱਲਦਾ ਵਾ। ਇੱਥੇ ਫੋਨ ਤੇ ਜਾਣ ਸੁਣ ਲੈਣੇ ਉੱਥੇ ਦੀ। हाँ तो 5 मिनट का कौन सा कोई मसला? ये मेरे चाचू की कॉल है, मी वाली तो रोजा करे 10 मिनट हो गया हमने खोल लिया। नहीं नहीं यार इंज नहीं होंदा। असा सारी तो 5 मिनट लेट कीती सी ना, इस वास्ते अपने टाइम ते रोजा इफ्तार करना है। रोजा खोल भी जी चाचू जी मैं आया 5 मिनट विच।